कैसे आप सभी लोग आए, आप सब अच्छे होंगे। वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो न्यू व्लॉग स्टार्ट कर देते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं भाई 500 सब्सक्राइबर अपने कंप्लीट हो गए थे, उसकी वीडियो मैंने डाल दी थी, ठीक है। बाकी आप उसको भी जाके देख लेना सभी लोग, ठीक है। कमेंट करना प्यारे प्यारे। और भाई आज का व्लॉग हमने स्टार्ट कर रखा है, ठीक है। आज के व्लॉग में करते हुए बड़ेदार मज़ेदार, ठीक है। चलो छत पे चलते हैं भाई लोगों, ठीक है। छत पे आ रहे हैं अपन। भाई ब्लॉग देखो रोज़ आएंगे अब से, ठीक है। तो सभी लोग प्यार देना ब्लॉग को ज़्यादा से ज़्यादा, है नहीं। तो भाई लोगों देखो भाई छत पे आ गए। छत का कुछ ऐसा मौसम हो रहा है, बाकी मैं आपको दिखा देता हूँ व्यू क्या हो रहा है। बाकी मैं तो देखो अकेला हूँ और कोई है नहीं मेरे साथ में। बाकी ये हो रहा है कुछ, देखो चारों तरफ का, है ना। बाकी भाई लोग आप सब प्यार देना। और भाई मेरे हिसाब से ना देखो धूप हो रही है बहुत कैडी वाली, ठीक है। तो आज हम कुछ नया करते हैं ना, नया करते हैं, ठीक है। तो आप लोग बने रहो, आपको बताता हूँ। तो भाई लोगों आज हम रखेंगे इन को, वो करते हैं साफ़। इसमें रखेंगे पक्षियों के लिए पानी, ठीक है। तो इन्हें फटाफट से साफ़ करता हूँ, फिर आपसे मिलता हूँ। नीचे मिट्टी लगी हुई गीला हो रहा है, ठीक है। अब इसमें भरेंगे पानी, फिर रखेंगे पक्षियों के लिए, ठीक है। तो भाई लोगों ये देखो पानी इसमें भर दिया, इस वाले में भर दिया, इस वाले में थोड़ा एक गंदगी आ गई है, थोड़ी फुल भरेंगे, ठीक है। तो भाई लोगों देखो एक तो हम यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। ये दूसरे वाला है ना, तो हम उधर रखेंगे। आ जाओ इस वाले को मेरे को दिखा। तो इस वाले को भाई लोग देखो यहाँ पे रखेंगे, है ना, इधर, ठीक है। ये यहाँ पे देखो भाई हमने रख दिया है फुल पूरा अच्छे तरीके से। एक इधर रख दिया और एक मेरे भाई ये रख दिया, ठीक है। गर्मी हो रही है हद से ज़्यादा, है ना। तो भाई लोग देखो हमें प्यास लगती है, उन पक्षियों को भी प्यास लगती है। अब हम इसे टाइम टू टाइम फिल करते रहेंगे, ठीक है। ये मैं है, मेरा भाई है, मैं और मेरा भाई से टाइम टू टाइम फिल करेंगे, ठीक है भाई। पानी ख़त्म होएगा तुरंत आके भरना है, ठीक है। तो भाई टाइम टू टाइम फिल होता रहेगा ये, ठीक है। तो सभी लोग इस ब्लॉग को प्यार देंगे, सपोर्ट देंगे ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। बाकी आई होप अच्छा लगा हो भाई ब्लॉग, ठीक है। आज के ब्लॉग में हमने कुछ ज़्यादा दिखाया नहीं, बट जो भी दिखाया अच्छा दिखाया। तो आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करता है। आई होप आप सभी को अच्छा लगा। तो बाय बाय टाटा सी यू। मिलता हूँ किसी नए ब्लॉग में, किसी नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत, ठीक है। एक क्लिप ले लेते हैं, जब तक आप इसकी क्लिप के मज़े लो, ठीक है। तो बाय बाय। Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune